चल बैठो चलो। हाँ चल। अब आगे चल आगे पूरा अब किधर ऐसे सीधे। हाँ बड़े बड़े पहाड़ ऐसे बिगाड़ हो रहा है पहाड़ वहाड़। यार ऊंचाई है ठंडवा ना लाइए कहाँ से लाइए ठंडवा हैं हैं आगे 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 इधर। अरे उधर इधर नदी है इधर बाद में किधर से जाना पड़ता है। अभी थोड़ा जंगल वंगल है। हाँ बाद में ज़्यादा एक सीधे ले ले सीधे एकदम चल गया डान काटा था। कसम से भोजपुरी गाना गजल एल्बम अंदर बहुत गजब बनी है एकदम पूरा हाई है। जगह बहुत अच्छा है। वो 3 दिन की छुट्टी होती इधर ही आके पैसा बचाने के इधर ही आके घूमने ना। इधर खुलवा ही ले ली। भाइयों का मस्ती में
घूमने निकले हैं। हाय छोड़ो वापे आराम से गाड़ी होता देखा नदी आराम से सारा बहुत तेज होता। रोके चला तू निकला क्या लगा है सर? मिर्ची ये कौन है? और क्या? अरे इधर क्या हो रहा है? चंदा उंदा तो नहीं लेंगे यार। कितना ना लेंगे? 10-20 रुपये लेंगे। सीधा ना राहुल। हाँ इधर ना आते होंगे। रोड का ले लूँ ना। कहाँ पहुँचे ना लग जाएगा उसको पूरा रखें गाना पूरा गाना। सावधान कुछ लफड़ा है भैया। आगे गांव के बाद क्या है? अमित यादव गाड़ी चला रहे हैं और हम लोग बैठे हैं। अब आगे देखो सब्जी बेच रही है। यहाँ सब काटा ज़्यादा है। गाड़ी से उतरेंगे तो कोई काटा सही मारेगा। तो पानी है। बांस यहाँ का कैसा है? बांस का पेड़ हाँ वो मस्त लेकिन ना
सावधान, पुढे साड़ा है, क्या लिखा है, क्या? हाँ वो पहाड़ किधर है अभी? उधर कोई नहीं रहता है ना, ऐसा ही घूमने के लिए आता है उधर। फोटो लेगी यार, धान काटे अपने घर इतना न रहा यार, तेल यार भरवाइल कर फट फट। तेल मिलता है क्या इधर कहीं? टंकी टंकी कहाँ है, लूट ले जंगलों में टंकी। लेकिन इधर ठंडा मौसम, ये मौसम कितना आया निकालेगा नहीं, देखा नहीं जाए वहाँ निकाले सर। इधर जाएगा, सही हो गया, ये जा रहा है ना। अच्छा हुआ चला गया ना उधर, नहीं है काम है उसका जाएंगे। यहाँ से भी जाते हैं, उसको रखे हैं सुखवाने के लिए। काट के खेल के सारी
हमारा दिन कहाँ से हाँ जो नहाते हैं। ये क्या चीज़ है? क्या आगे बंद कर दिए हैं क्या आगे बंद किए हैं क्या? सामने इधर से मुड़ गया होगा रोड, या इधर गया। ठंडा पहाड़ किधर आ रहा है? ठंडा उंडा कहाँ से लेगा? इधर ही लेगा गाड़ी हैं? ठंडा उंडा इधर ही है ना? हाँ इधर से ले लेना। किधर चल रहा है? हाँ इधर चलेंगे वैसे मुर्गा मिलेगा ना इधर ही। यहीं छोड़ के तेलों भरा है ना। इधर मुड़ना है ना? हाँ इधर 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 पुलिस स्टेशन है क्या? नहीं यार आराम से। अरे घबरा पुलिस स्टेशन नहीं है ना? किधर वो पहले ही बता देने किधर रुकना भाई के पास। हाँ? इधर ही और कहीं नहीं। उतर उतर ना। अलग गाड़ी का अब बंद कर दो भाई स्टॉपेज कर दो। वहाँ टूट गई।